नमस्कार दोस्तों, डीटीवी न्यूज़ में आप सभी का स्वागत है। राजस्थान के पंचायती चुनाव चल रहे हैं और आज हम जंजार पंचायत में मौजूद हैं। हमारे साथ यहां से जीवनलाल जी मौजूद हैं और उनसे बातें करेंगे क्योंकि उनका चुनाव प्रचार ज़ोर शोर से चल रहा है। इधर होलियों का रंग भी उड़ रहा है। होली का रंग के साथ साथ ये लोग अपना प्रचार भी कर रहे हैं, लोगों के घर जा रहे हैं और ज़ोर शोर से प्रचार कर रहे हैं क्योंकि अब बहुत ही कम समय में है, क्योंकि 15 तारीख को वोट डलना है और आज 9 तारीख हो चुकी है और 9 मार्च है। और आज ये लोग होली वाले दिन लोगों के पास जा रहे हैं, उनसे प्यार बांट रहे हैं। तो उनके साथ आज हमारे साथ जीवनलाल जी मौजूद हैं, उनसे जानेंगे क्योंकि जनता के बीच वो जा रहे हैं तो किन मुद्दों को लेकर वो जनता के बीच जा रहे हैं, इस क्षेत्र की समस्याओं को लेकर वो जनता के बीच जा रहे हैं, क्या क्या है और साथ में लोगों का किस तरह का समर्थन पा रहे हैं। वो सारी बात जानने के लिए हम सीधा जीवनलाल जी के पास चलते हैं। जी, किस तरह से चल रहा है जी आपका चुनाव प्रचार? बहुत बढ़िया साहब, पूरे चल रहा है प्रचार बहुत जोरदारी से। हमको बहुत उम्मीद है कि वोटर बहुत बढ़िया अपने सहयोग कर रहे हैं, सहयोग समर्थन दे रहे हैं साहब जी, बहुत जोरदारी से। आखिर आपके एजेंडे क्या है, मुद्दे क्या हैं जो जिनको लेकर आप जनता के बीच जा रहे हैं? जनता के बीच कच्चे रास्तों को पक्का करवाना और पानी लाना जी। जो भी मतलब जो है इंदिरावास मकान बनवाना, लाइट जी, बिजली जी, हाँ, और स्कूल जहाँ पर स्कूल नहीं वहाँ स्कूल खुलवाना जी। बहुत बढ़िया प्रचार चल रहा है साहब जी। हाँ। ये मुद्दे चुनावी मुद्दे तो नहीं बनकर रह जाएंगे क्योंकि हमेशा से इन लोगों के साथ नहीं और सब पूरा विकास करेंगे। हाँ, विकास के लिए जाएगा, सबके लिए विकास होगा जी। अगर जनता आपके साथ चल रही है तो हाँ, जनता जब हमारे साथ है तो हम जनता के साथ हैं जी। हाँ। ये हमारे साथ जीवनलाल जी हैं जिनका कहना है कि अगर जनता हमको वोट देती है और हमें सम्मान देती है तो इस क्षेत्र की जितनी भी समस्याएं, चाहे जल की हो या फिर यहाँ इंदिरा आवास की, वो सारी समस्याएं सुनी जाएंगी और उनका विकास कराया जाएगा। कहाँ पर कमी मानते हैं जो इस क्षेत्र में आज भी इतना विकास नहीं हो पाया है अब तक भी? और हमारे यहाँ तो पहले भी बहुत बढ़िया विकास हुआ है, क्योंकि यहाँ देख रहा हूँ यहाँ की जो गलियाँ हैं उनमें पानी है, सड़कें टूटी हुई हैं। तो देखो पर हमारे यहाँ तो फिर भी ठीक ही है। हाँ। उनका जो हम माने उनका कहना है कि यहाँ का विकास है, किसी तरह वो इस बात को नहीं कहना चाहते। और बात करें तो यहाँ शिक्षा का जो है, युवा यहाँ बेरोजगार है, तो उसको लेकर आप कहाँ कमी मानते हैं? और देखो स्कूलों में तो अब व्यवस्था कमी चल रही है। कहाँ पर कमी मानते हैं आप इस बात को? वो नहीं कह पा रहे, कोई बात नहीं जी। बाकी लोगों से क्या कहना चाहेंगे? लोगों के लिए क्या मैसेज देना चाहेंगे? पूरा मतलब जो है विकास करेंगे जी। हाँ, हमारे साथ उनके सुपुत्र भी मौजूद हैं, बिरजू जी भी हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे भी बातें करते हैं जी। किस तरह का प्रचार चल रहा है जनाब? जी, हमें सेवा करनी है भाइयों की जी। भाइयों की सेवा के लिए आप जनता के बीच? हाँ, सेवा, धार्मिक आदमी, अच्छा काम करेंगे और बड़ों का सम्मान करेंगे जी जी। उनका कहना है कि हम बड़ों का सम्मान करेंगे और अगर जनता हमें मौका। जाते जाते क्या मैसेज देना चाहते हैं आप जनता? ठीक है जी, आने वाली 15 तारीख को अलमारी पे मोहर लगानी है और भाई ग्राम पंचायत हजार से भाई बिरजू को विजय बनाओ जी। सभी से हाथ जोड़ की प्रार्थना, मैं आपकी सबकी सेवा करूँगा जी। ये हमारे साथ बिरजू थे और उनके पिताजी भी हमारे साथ थे। उन्हीं का कहना है कि अगर जनता हमें मौका देती है तो इस क्षेत्र की दशा और दिशा को बदलने का हम काम करेंगे। हमारे साथ कुछ युवा भी मौजूद है, उनसे बातें कर लेते हैं जी। कैसा लग रहा है अलमारी के साथ चलकर? अच्छा लग रहा है, सही है। क्या लगता है आपकी बात? जोरदारी से हम सब साथ हैं, जोरदारी से हम सब साथ हैं जी। उनका कहना है कि जोरदारी से हम उनके साथ हैं और लोग भी हमारे साथ हैं, उनसे बात करते हैं जी। क्या कहना चाहते हैं जी भाई साहब? हमारे साथ काफी जनता मौजूद है, उनसे भी बात करते हैं। कैसा लग रहा है जी? बहुत अच्छा लग रहा है। हम ब्रिजलाल को वोट देंगे और अलमारी पर बटन दबाएंगे। सारे भाइयों से यही प्रार्थना है कि सभी बिरजू को वोट दें। लगता है कि वो हमारे क्षेत्र की कुछ दशा, बिल्कुल वो हमारे क्षेत्र की दशा को सुधारेंगे, शिक्षा को सुधारेंगे। आप लोगों की आवाज़ बन रहे हैं जी, बिल्कुल आवाज़ बन रही है जी। ये हमारे साथ जनता थी जिनका कहना है कि हम बिरजू को वोट देंगे और अब की बार यहाँ से अलमारी को जिताएंगे क्योंकि सभी की उनकी ओर निगाह है कि हमारे क्षेत्र की दशा और दिशा को बदलने का बिरजू जी काम करेंगे, इसलिए अब की बार हम उनके साथ हैं। लेकिन वक्त और जनता तय करती है। आप हमारे साथ बने रहें डीटीवी न्यूज़ पर। धन्यवाद।